और भाई लोग क्या हाल चाल। तो भाई लोग हाल चाल सबका ठीक होगा। और एक और बात बता दूँ, अगर आप लोग को मेरे साथ खेलना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है मेरा पबजी मोबाइल और पबजी लाइट आईडी का। तो और भाई लोग सबका हाल चाल ठीक होगा। थोड़ा बोलने में गड़बड़ा गया। तो सबका हाल चाल ठीक ही होगा, पर मुझे यहाँ पर उजी मिल जाती है और मैं खेल रहा हूँ यहाँ पर वार मैच पबजी लाइट का। और भाई पबजी लाइट का वार मैच में आप लोग जानते हैं बहुत डूमडाम होता है, और पबजी मोबाइल का भी डूमडाम होता है। मतलब पबजी लाइट का आता है भाई लाइट जैसा रहेगा वैसे ना। तो भाई यहाँ पर मेरा 2 किल हो जाता है और मेरे बगल में 2 बंदे उतरे हैं। तो भाई एक बंदे को तो मैं यहाँ पर ठिकाने लगा देता हूँ, नॉक कर देता हूँ, और तभी मेरी उजी चल जाती है रिलोडिंग पर। और भाई ये एमपी नहीं लेकर आ जाता है, और गलती से मेरा उजी और उसका भी देखिए एमपी नहीं, क्या लक था मेरे पास, पर मैं उसको नॉक करता हूँ। पर ये भाई नीचे कूद जाता है, पता नहीं नीचे में इसका पार्टनर होगा। और हाँ भाई पार्टनर ही होगा। और भाई मुझे पड़ जाती है, पता नहीं किधर से पड़ती है। तो खुले में मेडिकेट लगाना बहुत गुनाह है, इससे सतर्क रहे और सावधान रहे। तो फिर से आप लोगों का स्वागत है एक और नए मैच में, मतलब वही मैच है। तो भाई मैं जहाँ पे मरा था वहीं पर उतरा हूँ इस बार फिर से। तो अभी आगे में देखिए एक बंदा छिपटा रहा है, मालूम नहीं क्या करना क्या चाहता है। सॉरी। तो भाई मैं इसको तो 2-3 शॉट देता हूँ, पर ये पीछे चला जाता है और भाई मुझे पड़ने लगती है। और ये आता है प्रोन हो गया, तो मैं प्रोन होकर आता है तो इसको मैं नॉक कर देता हूँ। और 3 नंबर मेरा बंदा उसी घर में था, और मैं भाई फिर से वही गलती करता हूँ। मैं मतलब इस बार तो बच गया, पर भाई मैं वापस से लगा रहा था और भाई मेरा किल चोरी हो गया है। आप लोग देख सकते हैं मैं ऊपर वाला को नॉक किया और मेरा किल चोरी हो गया। उसका हरा धुआं फेंक दिया, पर मेरा किल नहीं लिखा है यहाँ पर। तो भाई मुझे नॉक कर देता है लोग, पता नहीं कहाँ से। तो मैं इस बार सोचा कि चलो एक बार 1 नंबर पास कूद के देखे। तो भाई 1 नंबर पास मैं कूदा, तो भाई जो 1 नंबर को ठिकाने लगा वो उसी को लूटने जा रहा था। तो भाई मैं इसका पीछे था, ये पागल है, इसको मालूम नहीं चला क्या हुआ। तो भाई मैं यहाँ पाया, तो तभी आगे में एक बंदा मतलब ऑफलाइन हो गया था कि क्या हो गया था पता नहीं। तो भाई मैं इसे भी किल कर देता, तो मैं टोटल 6 किल हो जाते हैं। गोविंदा शुक्ला, तो भाई गोविंदा शुक्ला को मार के तो मैं सोचता हूँ चलो ड्रॉप पास, क्योंकि उधर से बहुत डूमडाम की आवाज़ आ रही थी। तो मैं ड्रॉप पास जाता हूँ। तो भाई मैं ड्रॉप पास आता हूँ, भाई 2 बंदे अंदर में हीलिंग लगा रहे हैं। नहीं तो भैया लोग क्या कहना क्या चाहते हैं, भैया लोग खुले में हीलिंग लगाना गुना है, आप लोगों को मालूम है कि नहीं। तो भाई मैं यहाँ पर इसको भी ख़त्म, मतलब बच ही जाता। और भाई मैं ये बाहर भाग इसको मैं किल कर देता हूँ पूरा फिनिश। और भाई मैं इसको किल ही करने जाता हूँ, मैं 7 किल, देखिए फिर से मैं किल चोरी हो गया। भाई किल चोर बहुत है भाई। ऊपर से मेरे घर के ऊपर में एक बंदा था। तो भाई मैं इस बंदे को आता हूँ ठिकाने लगाने, एक गोली नहीं लगती है मेरी इसकी उसकी मेरे को। तो भाई मैं इससे भी लूट लेता हूँ कुछ एमो। इसके बाद मैं चल जाता हूँ आगे में मैं ड्रॉप गिरा था, और देख सकते हैं तुक्का पे एक आदमी को मार देता हूँ, नॉक कर देता हूँ। पर भाई नॉक वाला किल वार में नहीं आता है आप लोगों को, मेरे साथ हो गया बहुत सारा घटना। अब भाई नॉक करके फिनिश करना बनता है, पर मैं यहाँ पर फिर से वही गलती कर देता हूँ, मैं नॉक करके फिनिश नहीं करता हूँ। और भाई किल चोर दुनिया में बहुत है। तो भाई मैं तो यहाँ पर तभी मेरे पास हम सोचे 1 नंबर मेरे पास एमओ देख सकते कितना कम है, बेकार में मेरा एमओ ख़त्म करवा दिया। तो 1 नंबर भाई मैं उस समय कुछ बोल नहीं पाया, क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग करता तो मेरा ऑडियो माइक नहीं चलता है, फिर गेम का ऑडियो नहीं रिकॉर्ड होगा तो मज़ा नहीं आएगा आप लोगों को। तो मैं वापस से कूदता हूँ, और भाई आगे में 2 बंदे उसका पार्टनर। और भाई देख ही सकते हैं मैं उजी का गल खत्म हो गया। तो भाई मैं इनको अलग ही स्वेग में मुक्का से मारने आ गया। शुक्र है कि 1 नंबर भाई उसे ख़त्म कर देता है रितेश। भाई नाम गलती पढ़ा गया, पर उसका नाम था रस कुछ नाम था, तो भाई नाम नहीं मालूम। तो यहाँ पर मुझे ड्रॉप में मिल जाती है M249 गन मिल गई, तब क्या चाहिए। पर भाई मतलब M249 गन मिल गया और मेरा दोस्त हमसे मांगे नहीं, तो भाई मुझे उजी पकड़ा देता है लोग और M249 ले लेता है। भाई देना पड़ता है, दोस्ती है, दोस्ती तो करना निभाना पड़ेगा। तो भाई मैं यहाँ पर एक नॉक कर देता हूँ, और भाई इस समय अपना किल में पूरा ले लेता हूँ। तो यहाँ पर वेक्टर पड़ी हुई, तो वेक्टर का मैं कुछ गोली उठाता हूँ, गोली भी नहीं उठा पाता हूँ। तो भाई मैं यहाँ पर चल लेता हूँ अगले बंदे को मारने। तो भाई वेक्टर का गली उठाना पड़ता है, क्योंकि मेरे पास गली बोल रहा हूँ गोली। और यहाँ पर भाई 2 बंदा है, पता नहीं क्या कर था, ड्रॉप लूटा था। और भाई एक को तो मैं नॉक कर देता हूँ, और दूसरा उसका पार्टनर मुझे नॉक कर देता है। अब मैं 4 नंबर के पास जाता हूँ, बचाओ बचाओ करता हूँ, पर भाई 4 नंबर अलग ही स्वेग में है, नुबड़ा है। नुबड़ा तो मैं भी ऊपर, वो भी नुबड़ा है, मेरे साथ ही है। तो भाई 4 नंबर मुझे नहीं बचाता है, तो मैं वापस उतरता हूँ उसी जगह पर। फिर से वही दोनों से मैं पंगा ले लेता हूँ, वही दोनों बंदा से। तो एक बंदा उसमें उसका फिर से नॉक कर दिया हूँ, और जो मुझे मारता मैं उसे भी अभी नॉक करूँगा। देखिए उसका एक गोली लगेगा मुझे, पर वो नॉक हो जाएगा। तो देखिए मैं दोनों को नॉक कर दिया। तो भाई यहाँ पर तो मुझे बराबर किल मिल जाएगी,
और दोनों को मैं ख़त्म भी कर दूंगा। बस मुझे चिकन डिनर, अब देख ही सकते हैं मैच ख़त्म होने में कोई देरी नहीं। अगर मुझे यहाँ पे इजी एक चिकन डिनर मिल गया। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हो तो चैनल पर कर दीजिए सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और याद से मुझे पबजी लाइट में और पबजी का आईडी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पक्का मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजिएगा, आपके साथ खेलना।